आप सब वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो आज है यहाँ हमारे कॉलेज वाली नाइट। तो सारा मेरे पीछे व्यू देख रहे होंगे कैसे तो हम मिल मिला रहे हैं। तो बाकी आपको वहाँ जो जो फंक्शन होता है दिखाते हैं। स्टे ट्यून्ड। ये मैं और मेरे सारा जी शाम खाएंगे। बेली पर दूसरे बच्चे पीछे हो गए। आप लोग और पीछे आ जाओ, पीछे आ जाओ।
सबर करो। हम जाएंगे अभी। उस्मान ध्यान से बनाना, ठीक है? दोबारा स्टार्ट करना। और ये मैं यहाँ शायद आपको बता रहा हूँ, मैं बहुत गंदा कैमरा आ रहा है। आगे वाले लोग हैं, पीछे वहाँ फ्री इधर आ, फ्री इधर आ, इधर इधर है मेरा ब्रो, कैसा है ब्रो? देखिए फ्री देखे मैं ये सारी जनता जनार्दन ये बड़े प्रिंसिपल पीछे और ये कासिम तू क्या कर रहा Oh!
खाना खाएं उसके बाद फिर आगे जो देखेंगे जो होनी है अभी तो हाँ मेरी जान बॉन फायर और साथ ये देखे मगदा भी आ गया ऊपर से चादर लेने मैं इसकी क्या कहूं अब मैं इसको तो वो क्या आपको दिखाते हैं साथ साथ ओके ब्रो बाय बाय चलिए बढ़िया ऐसा कुछ बोलो मेरे से बोला नहीं जा रहा भूख बहुत लगी है कैमरा बंद कर कैमरा बंद कर देखो इधर देखो इधर ही तो वे हच फड़ के किवें बैठा कोई फांडा लवे खोता है ना ना कोई कमेंट दे पैना वो आ रही मैं तन हां ए बंद करे मोबाइल ना आ गया मेरे कमरे में मोबाइल का साल मेरी मशहूर मैसेज आया गल मार नंबर ले करके बोल देखो ए जीजी का मैं इस रोटी खा ली थी वो आपको दिखा नहीं सका तो रिजल्ट बहुत ख़राब है इन्होंने हाथ लगाए है देखिए टोका लगा टोका कितने का तो अभी पैसे इकट्ठे कर रहे हैं तब हम जा रहे हैं तब हम वापस जा रहे हैं पीछे का व्यू ये सारा तो बाकी लोग लाइक करें शेयर करें कमेंट करें पागल हो गए ओह माय गॉड हार मान गई खोता पागल होते हुए खोता गोना भी क्रेजी बस लड़ाई माफ होती तो ना भाई करनी से लड़ाई हो अपनी लड़ाई हो ओए बस पटीन भाई पहले कह दे भाई मैं आगे बैठा हां ऐसा नहीं है क्या कह रहा है ऐसा नहीं है कह रहा है भाई मैं आगे इधर मेरा मुंह देख ले इज्जत ना लाना क्या है भाई मैं आगे बैठा जो मर यार लड़ पड़े खाने के बाद लड़ाइयाँ ही हो रही हैं यार तुम मेरा बाहर हो इधर आ बाहर उधर यार क्यों तू मैं आया सीटे पे भेज गया तो आती है उठी रात 12 बजे सोई दा विच फकीर ते फिकर सानू कोई ना बैठी उत्ते होंदी बैठ ठीक हो गई तेरे पैसे की ड्रैगन वाइट शेर पुੱਤੇ आके दाता साडे नहीं मंगे कुछ मंगदी ना आप बेले बेले याद ना कोई काम का नहीं मेरे की कर देना बार-बार लेंदे रागणी चट हरामी बंदे हैं ये मुझे गाड़ी नहीं पड़ा रहे डिक्की भी खोल दी गाइस नज़र आपके यहाँ से शायद ना आ रहा हो बड़ो खड़े हो उधर हम लोग यहाँ पे हैं सड़क में ये दोनों इधर हाँ दिल जी भाई बुला ले उन्हें नहीं यार गाइस वो देखे ये 3 मासूम लड़के हैं निशान को हम सी ऑफ कर रहे हैं उसके घर के बाहर ओके भाई अल्लाह हाफिज़ उसी टाइम तो ओके भाई मैंने भी आना है मैंने आंटी को मिलना आया रो ते लाना ने गड्डी ते तुम्हें प्राइस यार मैं क्यों ना रोवां यार ना रो यार मैंने नहीं पता मेरी सीटी फाली मैं पापा यार पापा को फोन करूं अभी हैं पापा को फोन करता अभी डाले आएंगे हमारे काम कर 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के ए तू कभी डाला वेख्या रियल च रोला अपना नाम किने दसया पापा जी 4 डाले वीको भेजते हैं और फॉर्च्यूनर को लेके गया चलो कोई बात नहीं 4 डाले आ गए मियां जी